अगर कोई लड़का सब कुछ छोड़कर एक लड़की के पीछे जाता है, इसका यह मतलब नहीं कि उसकी जिंदगी में कुछ नहीं। इसका यह मतलब है कि उस लड़की से जरूरी और कुछ भी नहीं है। तुम्हारी आंखों में सपने हैं, मन में चाहत है और दिल में प्यार भरा है, फिर भी क्यों अपने आप को इस तरह से धोखा दे रही हो? कहते हैं खामोशी दुनिया का सबसे खूबसूरत एहसास होता है। तुम्हारी खामोशी भी बयां कर रही है कि तुम मुझसे प्यार करती हो।